दोस्तों, इस गेम में इस बॉल को पटकने पर जिसकी सबसे ज्यादा बॉल सुराही के अंदर भर जाएगी वो इस गेम को जीत जाएगा और उसी के साथ ये टेबल पर रखे हुए सारे पैसे भी जीत जाएगा। दोस्तों, इस सुराही में सबसे ज्यादा किसकी गेंद भरेगी और इस गेम को कौन जीतेगा उसे देखने से पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटी को तो हर कोई लाइक सब्सक्राइब कर देते हैं, लेकिन आज देखता हूं अपनी मम्मी के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। अगर आप इस वीडियो को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो मैं समझ जाऊंगा आप अपनी मम्मी से प्यार नहीं करते। दोस्तों, इस सुराही में सबसे ज्यादा इस लड़के की गेंद भर जाती होती है और ये लड़का इस गेम को जीत जाता है।